ये टैलेंटेड जानवरों का स्कूल है जहाँ एक गाय सबको पढ़ाती है। लेवल सबके निकलेंगे बट निकलेंगे उसके जो खड़ा रहेगा यहाँ। आज स्कूल में सब जानवर अपना टैलेंट दिखाएंगे। सबसे पहले सुअर आकर सनी पाजी का डायलॉग बोलता है, अगर इस चौखट पर बारात आए तो डोली की जगह उनकी अर्थियां उठेगी। तो सभी जानवर तालियां बजाते हैं। गाय मैडम खुश हो जाती है। इसके बाद एक छोटी बिल्ली कविता सुनाने आती है, लेकिन कविता भूल जाती है तो गाय मैडम इसकी हेल्प करती है। लेकिन बिल्ली कविता नहीं सुना पाती तो शर्म से स्कूल छोड़कर भाग जाती है। इसके बाद दो टैलेंटेड कुत्ते आकर गाना प्रस्तुत करते हैं। वर्तमान आंखों का धोखा, भूत सीखने का मौका, भविष्य उम्मीदों की नौका। अंत में सुअर भाई साहब आकर अपना जलवा दिखाते हैं। इसके बाद गाय मैडम नंबर बांटने आती है। दोस्तों बताओ किसको ज्यादा